हेलो दोस्तों, तो जैसे कि देख सकते हैं ये है कूलिंग फ़ैन। तो मेरा इन्वर्टर में ये कूलिंग फ़ैन था, तो ये वर्क नहीं करता है, चलता नहीं अच्छा से, रुक जाता है। तो चलिए इसको आज रिपेयर करते हैं। रिपेयर करने से पहले आपको एक बार चेक करके दिखा देते हैं कि ये कैसा काम कर रहा है। देखिए ये रहा, इसका हो गया स्थिति खराब। देखिए रुक जा रहा है। तो चलिए इसको हम लोग आज इसको ठीक करते हैं और ठीक करके इसको सही करके आपको दिखाते हैं।